दोस्तों आपके सामने जो ये HF काऊ जो दिखा रहे हैं, देखिए कितनी बेहतरीन क्वालिटी की है। सही में जो प्योर ब्रीड होनी चाहिए, जैसे कि जो पशु होते हैं, जैसे कि इतना ऊंचा इसकी हाइट है, पशु की जो सुंदरता, जो प्योर नस्ल जो होनी चाहिए। देखिए पैरेलल जो जिसके रीड बोलते हैं, इसका ऑर्डर वगैरह मैं ज़रूर कवर करना चाहूँगा। देखिए एक बार रोक लो भाई, रोक। ये देखिए जिसको टाइट अडर बोलते हैं। देखिए बिल्कुल जो एग्जैक्ट साइज जो और एग्जैक्ट जो होना चाहिए अडर, जो घुटने होते हैं पशु की, देखिए यहाँ से जो ऊपर साइज होता है, ऊपर जो बिल्कुल टाइट अडर, बहुत ही बढ़िया। फर्स्ट लैक्टेशन में अंकल जी कितना दूध है इसके? 35 लीटर अभी तैयार। कितने दिन की डिलीवरी? ये हो गई 29 तारीख की। 29 तारीख को। अच्छा, तो ये समझेंगे लगभग मेला। देखिए वेन वगैरह जो ऑर्डर में देखिए कितनी बढ़िया बेहतरीन। फर्स्ट लैक्टेशन का जो पशु है, यही रीज़न है कि जो प्योर ब्रीड होती है उसमें दूध की कैपेसिटी बढ़ती है। ये देखिए कोई भाई खुद का भी जब डेयरी फार्म करता है, पशु खरीदने जाता है, तो इस तरह पशु को ज़रूर ढंग से चेक करें। देखें ये देखिए, ये होता है एग्जैक्ट जो ऑर्डर होना चाहिए वो। ये साइड से देखिए वेन, जो मिल्क वेन होती है पशु की, पूरा कंप्लीट देखिए, बहुत ही बढ़िया। करो लिया बांध दो। अभी इस गाय की HF काऊ की हम लाइव मिल्किंग करेंगे, जिसके सामने आपको पता लगेगा। अभी इसकी 2 टाइम मिल्किंग कर रहे हैं आप? अभी 2 टाइम मिल्किंग कर रहे हैं। और जो बताते हैं कि जब पशु की 3 टाइम मिल्किंग होती है, जब ज़्यादा जो दूध होता है इस पशु के, तो 2, 3, 4 लीटर तक उसका एक्स्ट्रा बढ़ जाता है। 10 लीटर। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो अंकल जी वैसे इस जो गाय है HF है, इसका मेरे को उम्र थोड़ी ज़्यादा लग रही है। उम्र ये है जी, इसका एक बार क्रॉस कराई थी फर्स्ट में। हाँ जी। तो ये रुकी नहीं थी। हाँ जी। 6-7 महीना जो है ना, फिर दोबारा हुई है। अच्छा, दोबारा करवाई है? हाँ, दोबारा कराई तब जाएगा। इसी वजह लेट हुई है। लेट हुई है। हाँ, लेट हुई है। तो कितना मतलब कितने दांत है वैसे भी इसकी दांत जो है ना, अब तो पूरा ही लास्ट के भी टूट के हाँ जी। छोटे छोटे जमी आए। अच्छा, अब तो पूरा वैसे फर्स्ट लैक्टेशन हाँ, में? वैसे फर्स्ट है बिल्कुल। 35-36 लीटर अभी बता रहे हैं, और मिल्किंग लाइव आपके सामने चलेगी, जिससे आपको बिल्कुल एग्जैक्ट जो है वो पता लग जाएगा कितना दूध पशु का है। ये देखिए सेम वही प्रोसीजर। इसके नीचे मेल या फीमेल? मेल काफ है। बहुत ही बढ़िया। लाइट अगर और है तो जला दो। लाइट तो नहीं है, वो उससे जला देगा। चलो अभी पशु मेले से चला नहीं है, दूध उस समय और बढ़ जाएगा। बहुत ही बढ़िया। देखिए हाइट वगैरह ऐसे पशु कम ही देखने को मिलते हैं। पशुपालक जब को पशु खरीदता है या पशु रखता है, तो बढ़िया बेहतरीन क्वालिटी का पशु जब होता है तो उसकी मिल्क कैपेसिटी ज़्यादा होती है, तो आप कम पशु रख के भी ज़्यादा मिल्क उत्पादन कर सकते हैं। और राहुल भाई से हम इससे इनकी एक वीडियो अलग से कवर करेंगे, जिसमें ये दूध का ही काम करते हैं। 2, 3, 4 पशु रखते हैं नॉर्मली, और अच्छा खासा बाज़ार में ये दिल्ली क्षेत्र में रहते हैं, तो यहाँ पे दूध इनका इजीली सेल हो जाता है। कोई युवा और भी शुरू करता है तो उड़ान कर ले। एक बार बाल्टी दिखा देते हैं, बाल्टी दिखा देखो, खाली बाल्टी बिल्कुल कर दो।
दिखा देता हूँ आपको। एक बार ये खाली दिखा देना जी। इसमें काम करे झाग है एकदम। चलो ठीक। ठीक है। अभी नापते हैं। ये एक बाल्टी में करके नाप निकाले हैं, हाँ जैसे भी कर लो। वो अच्छा रहेगा। बिल्कुल। एक बार झाग थोड़ा अच्छे से खत्म झाग कर है दो। ही ना। हाँ, अभी दिखा ले आओ वो बाल्टी लाओ दूसरी। झाग नहीं उठता इसके लिए। अच्छा बिल्कुल। अच्छा दूध बहुत बढ़िया है इसका, ये नहीं है देख लो। बिल्कुल नहीं अच्छा बिल्कुल। थोड़ा आगे सामने रखो, वहाँ रखो बाल्टी को। देख इसमें डाल के फिर इसमें नाप लेंगे। एक मिनट है। नापू? हाँ नापो करो शुरू। एक दो तीन चार पाँच छः सात दस 11 12 13 13 14 15 16
16.5। बिल्कुल। ये सामने इसको हम 32 लीटर ही मान लें क्योंकि थोड़ा सा बचा था, हाँ तो बहुत ही बढ़िया 32 लीटर अभी तैयार है इसके। और अभी 12 दिन डिलीवरी को है, ये 29 की। 29 तारीख को है, 12 दिन लगभग हो चुके हैं। हाँ अभी मैंने ही छठी भी नहीं है, मैंने आज शुरू किया है। आज शुरू किया है। आज शुरू किया है। तो अंकल जी मैं ये जानना चाहूँगा, जैसे पशु आपने ये खरीद के लेके आए हैं, क्या इससे पहले भी आपके पास इतने दूध के पशु हाँ थे? ये भी, कितना दूध है उसमें? ये भी 33-34 लीटर। 33-34 लीटर। तो ये सेकंड में है, ये फर्स्ट में। ये फर्स्ट में है, तो इसकी संभावनाएं ज़्यादा है, मतलब ये 40 कर रहे हैं हम 40 पहुँच जाएगी, आराम से। और बिल्कुल। 2 ही टाइम में, 3 टाइम निकालेंगे तो ज़्यादा जाएगी। ज़्यादा जाएगी। 3 टाइम में तो ये 45-40 जाएगी। तो क्या संभावना, मतलब क्या पशु आपने खरीदारी किया था तो अब क्या देख रहे, क्या खास बात देखते पशु के इसमें अंदर? एक तो चमड़ी बहुत पतली, अच्छा चमड़ी जो है ना, जिसकी मोटी पतली चमड़ी होगी वो दूध की होगी। अच्छा, पतली चमड़ी दूध की होगी, ठीक है। और क्या विशेषताएं देखते हैं आप ब्रीड में? क्या देखते हैं आप ब्रीड में? ब्रीड इसकी जो है ना फिर इक्वल होनी चाहिए ऊपर से, अच्छा ठीक है, पैरेलल होनी चाहिए, पैरेलल होनी चाहिए। ठीक है। और इस ऑर्डर ठोस होना चाहिए, अडर टाइट होना चाहिए, टाइट होना बिल्कुल, चाहिए, ठीक है, ये नहीं हिलने वाला जो है वो। ठीक है। क्या आप कोई टेस्ट वगैरह भी करवाते हैं, जैसे बुर्सुला टेस्ट वगैरह इस तरह से कहीं से? ना हम तो अपने आप ही वो कर लेते हैं, मतलब वैसे अंदाजा लगाते हाँ हैं? अंदाजा ही लगा लेते हैं अपने। बिल्कुल। अच्छा, और ब्रीड में आप क्या ध्यान करते हैं? ब्रीड एक तो जो है ना, मैन तो जो है ना इसकी ये लाइन जो होती है ना, नसों की जो है दूध वाली, मिल्क वेन जो होती वे है, जो है अच्छा, वे जरूरी है, वे जरूरी है, होनी चाहिए अच्छी से। वे अच्छी होनी चाहिए। अच्छा, दूसरा जैसे कि आप पशु में खिलाई पिलाई क्या करते हैं? खिलाई हम तो गेहूं का और बिनोला, हाँ जी, और बिनोला की खल हाँ जी, और सरसों की अच्छा जी, और खंडा, ये डालते हैं बस यही डालते हैं? बस ये। ये बराबर मात्रा डालते हैं क्या? हाँ बराबर ही, मतलब सारे बराबर से सारे करते हैं? मिक्स कर लेते हैं। बिनोला और गेहूं का दलिया उबाल के हाँ जी। उसी में मिला देते हैं मिक्स। अच्छा, इस पशु का मान लो इतना दूध है तो इसकी कितनी डाइट होगी लगभग, कितना फीड देते हैं? इसको फीड तो हमने दिया ही नहीं अभी, यही फीड लगा लो चाहे कौन सी फीड। एक तो उसको बोलते हैं जो गोली की खलसी आती है वो, नहीं पूरा पूरा जो आप जैसे कि बिनोला की खल हाँ वगैरह, ये लगा कर कम, इतने दूध के कम से कम 10 लीटर तो चाहिए। 10 किलो चाहिए। अभी आपने शुरू नहीं किया? ना अभी नहीं, अभी तो कच्ची है ना ये। तो अभी क्या दे रहे हैं इसको? अभी तो इसको बिनोला की खल हाँ जी, और ये सरसों की हाँ जी, और ये क्या नाम है खंडा, ठंडा ये दे रहे ये हैं, दे रहे। मेथी उबाल के दे रहे हैं, मेथी उबाल के दे रहे हैं। मेथी आधा। आपके पास आके डिलीवरी हुई है या आपने मतलब? नहीं, हमने बिना डिलीवरी देखी थी, पर डिलीवरी होगी तब लेकर आए थे हम, अच्छा, उसके बाद लेके उसके आए? बाद ही। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। क्यों गाड़ी में फिर जो ये जाता थी वो गाड़ी में जो है ना वो हो जाएगी फिर गड़बड़। अच्छा अच्छा, दूसरे तीसरे दिन लेकर आए थे हम। बिल्कुल। तो क्या आप इसको सेल भी करना चाहोगे या हाँ कर देंगे, कोई वो नहीं, उसमें क्या हुआ। तो कितना प्राइस होगा? एक जायज़ प्राइस आप? जायज़ 2.25। 2.25 लाख रुपए। तो दूध जो 32 लीटर आप सामने ये तुला है? हाँ, 1 दिन 2 दिन 3 दिन कई टाइम निकाल, किसी भी टाइम। किसी वैसे भी और 4-5-10 दिन के बाद पशु दूध ये बढ़ जाएगा? 45 जाएगी, 40 से ऊपर जाएगी 40 से ऊपर जाएगा, बिल्कुल 2 टाइम में ही। तो मेरे ख्याल ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप इसको बाद में और 10 रोज के बाद बेचें, क्योंकि दूध बढ़ जाएगा तो बिल्कुल। मतलब अगर 3 टाइम निकालें तो एकदम ये 45-50 तक भी जा सकती है। 35-50 तक पहुँच जाएगा। पहली बार की जो है ना 1 महीना तक बढ़ती है दूध में, अच्छा अच्छा, पहले बयान की जो है 1 महीने तक 1 बढ़ती है। महीना तक उसका वो होता है। बिल्कुल। तो अंकल जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।